हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? मैं डॉक्टर राहुल, बर्ड एंड एवियन स्पेशलिस्ट और डॉक्टर राहुल बर्ड केयर सीरीज में आपका बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी जो सीजन है, अभी बर्ड का सीजन आ चुका है। छोटे बेबी पैरट्स जो है अभी मार्केट में अवेलेबल बहुत सारे हो चुके हैं। लेकिन हम जब भी हमारे घर में बेबी पैरट्स आते हैं तो हमारी बहुत सारी ऐसी गलतियां होती है जिसकी वजह से हमारे बर्ड की डेथ हो जाती है, तो हमें पता ही नहीं चलता है कि हमें बर्ड की क्यों डेथ हो। तो फ्रेंड्स आज की जो वीडियो होने वाली है, हम इसमें बताने वाले हैं कि आपको बर्ड का यहाँ पर रखरखाव किस तरह से करना है और आपके बर्ड के साथ आपकी कौन सी हमें गलतियां नहीं करनी चाहिए और कौन सी हमें डूज एंड डोंट्स नहीं करने चाहिए, इसके बारे में होने वाले। तो फ्रेंड्स बनने मसाला लास्ट तक, चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए हमारे नए वीडियो सबसे पहले देखने। चलो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड, जब भी हम बेबी पैरट्स हमारे घर में लाते हैं तो आप ध्यान में रखिए, छोटे बेबी पैरट्स लाने की बिल्कुल मत कोशिश कीजिए। जनरली हमें जो भी बेबी पैरट लाने हैं वहाँ पर हमें उनका जो एज होता है जनरली यहाँ पर 2.5 महीने से 3 महीने तक आना चाहिए। जैसे आप देख रहे हैं, ये जो बेबी पैरट है हमारे पास, ओके ठीक है, इसका जो फिदरिंग है पूरी तरह से आ चुका है। लेकिन ये जो बेबी पैरट है ये हमारे पास जो आया है रेस्क्यू रिकवरी के लिए आया है हमारे पास यहाँ पर, एंड इसको रेस्पिरेटरी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, तो अब ये ठीक हो चुका है। अब हम इसको रिलीज करने के लिए यहाँ पर छोड़ने वाले। सो फ्रेंड, जब भी हमारे पास बेबी पैरट्स आते हैं सबसे पहला जो होता है उसका हाउसिंग सिस्टम हमें यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो हाउसिंग के लिए छोटे जो बेबी पैरट्स होते हैं जनरली 1 मंथ के जो होते हैं उनको आपको इस तरह से वुडन बॉक्स और वुडन नेस्ट लेना चाहिए, ठीक है। तो अब हम आपको दिखाएंगे, तो ये वुडन नेस्ट है, ओके ठीक है, और यहाँ पर इसको इस तरह से यहाँ पर होल भी है, ठीक है, यू कैन सी वेंटिलेशन के लिए। और यहाँ पर आप लाइटिंग के अरेंजमेंट यहाँ पर भी आराम से लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इस तरह से जब भी आपकी वुडन की बॉक्स होती है नेस्टिंग, ठीक है, तो इसके अंदर आप देख रहे हैं, ठीक है, दिस इज अ राइस हस्क, ओके ठीक है, आप देख रहे हैं। तो ये जो बेडिंग मटेरियल होता है, ठीक है, तो आपको बेडिंग मटेरियल जो है यहाँ पर यूज करना बहुत जरूरी होता है। क्या होता है, अगर आप बर्ड को डायरेक्टली यहाँ पर अंदर अगर रख दे रहे हो तो इट में क्रिएट अ प्रॉब्लम, ओके ठीक है। क्या होती है, बर्ड को पैरालिसिस होने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं, बर्ड की यहाँ पर ग्रिप नहीं बन पाती है। उसकी वजह से आपको जो बेडिंग मटेरियल है राइस हस्क यूज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर पैडी बिल्कुल नहीं यूज करवाना है, और राइस हस्क जो भी यूज करते हो कम से कम 2 से 3 दिन आपको धूप में सुखाने के बाद ही आपको यहाँ पर अंदर डालना है, ताकि इसमें इन्फेक्शन ना हो। अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, पेपर के छोटे छोटे कटिंग्स करके भी आप यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। तो अभी हम आपको दिखाएंगे बर्ड को यहाँ पर हम किस तरह से डालते हैं अंदर में। तो बर्ड को यहाँ अंदर जब छोड़ देते हो तो देखिए बर्ड को बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर ग्रिप आती है, ठीक है। तो जनरली आपके पास जो भी बेबी पैरट्स होते हैं, ठीक है, तो बेबी पैरट जब भी आते हैं तो इस तरह से आपको अरेंजमेंट करना बहुत जरूरी है। क्योंकि क्या होता है, वुडन बॉक्स इसलिए हमें लेना है क्योंकि ये काफी ज्यादा रैट प्रूफ होता है और इसके बाद कैट प्रूफ भी होता है। तो बहुत बार क्या होता है, हमारे यहाँ पर जो पैरट्स होते हैं उसको चूहे जो होते हैं, चूहे कुतर जाते हैं या फिर कैट आके इमीडिएटली उठा के लेके जाती है। तो ये जब बंद रहेगा इमीडिएटली तो यहाँ पर आपको कोई भी आके उसको बच्चे को इंट्रूड नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो छोटे जो बेबी पैरट्स होते हैं उनका आप बिल्कुल ये यूज कर सकते हो। दूसरी चीज यहाँ पर ब्रीडिंग का अरेंजमेंट। ब्रीडिंग में क्या होता है, लाइट्स होता है, ठीक है। तो छोटे बच्चे जो होते हैं उनमें थर्मोस्टेटस नाम की जो चीज होती है वो बर्ड नहीं होती है, वो अपना खुद का टेम्परेचर रेगुलेट नहीं कर पाते। तो उसके लिए हमें इस तरह से लैंप यूज करना है, ठीक है। आप देख सकते हो इस तरह से लैंप आते हैं। तो ये जो लैंप है आप यहाँ पर इसकी अरेंजमेंट करवा सकते हो, ठीक है। तो ये बॉक्स है, तो यहाँ पर हम इमीडिएटली यहाँ से जो लैंप होता है इसमें लाइट लगाने के बाद आपको इस तरह से यहाँ पर लगा देनी है, ठीक है। तो ये जो लैंप है ये अमेजोन पे मिल जाता है इजीली, आई थिंक 250 रुपीज में आ जाता है, और बहुत अच्छा लैंप है। और बर्ड को हीटिंग के लिए यहाँ पर 15 वाट का बल्ब अगर लगाते हो तो ये काफी ज्यादा यहाँ पर सफिशिएंट हो जाता है, ठीक है। तो तीसरी चीज अभी ध्यान में रखिए, यहाँ पर हमें अच्छी ध्यान रखना है बर्ड की फीडिंग के बारे में। देखिए हम सबसे ज्यादा जो मिस्टेक करते हैं बर्ड की फीडिंग के बारे में, हमारे इंडियन कंडीशन में पता नहीं, लेकिन चने की दाल बहुत ज्यादा खिलाते हो। तो चने की दाल आपको यहाँ पर बिल्कुल भी बर्ड को यहाँ पर नहीं खिलानी है। दूसरी चीज सत्तू जो होता है, सत्तू भी इट्स अ बाय प्रोडक्ट ऑफ चना। तो चने की दाल और सत्तू जो भी होता है, ये जो प्रोडक्ट होते हैं ये बर्ड के पेट में जाते ही वहां पर गैसेस फॉर्म करते हैं। उसके बाद एक अंदर में लेयर फॉर्म होते हैं, और कच्ची चने की दाल बर्ड को यहाँ पर बिल्कुल नहीं पच पाती है। एंड मिल्क जो है, मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट भी यहाँ पर पूरी तरह से अवॉइड कीजिए, ये बर्ड के लिए काफी ज्यादा पेट में डिस्टर्बिंग होता है। बर्ड में मिल्क का लैक्टोज इनटॉलरेंस होता है, इस वजह से बर्ड को यहाँ पर बहुत ज्यादा पोटी भी लग सकते हैं, तो आपको अवॉइड करना है। उसके बाद फ्रेंड, छोटे जो बर्ड होते हैं, सारे छोटे जो बर्ड है उनको आप हैंड फीड फार्मूला जो आता है इस तरह से आप हैंड फीड फार्मूला यूज कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पर जो A19 फार्मूला है छोटे बर्ड को आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। उसके बाद 1 महीने के बाद होम फीड फार्मूला भी आप बना सकते हो। तो होम फीड फार्मूला किस तरह से बनाना है इसके ऊपर हमने सेपरेट डेडिकेट वीडियो बनाई है, आप जाकर देख सकते हो। उसके बाद बर्ड को देखिए, इस तरह से बर्ड जब भी होते हैं फीडिंग करने के बाद आप ध्यान में रखिए, आपके बर्ड जो भी होते हैं तो इस तरह से क्रॉप होता है, ठीक है। तो क्रॉप आपको हमेशा चेक करना है, ठीक है। तो फीडिंग करने के बाद ये क्रॉप जो होता है ये 75% ही आपको यहाँ पर भरना है बर्ड का, उससे ज्यादा आपको
बर्ड का क्रॉप नहीं फिल करना है, ठीक है। ओवर फीडिंग करोगे तो इट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम। उसके बाद फीडिंग का जो शेड्यूल होता है बर्ड्स का, यहाँ पर आपको छोटे जो बर्ड होते हैं नियर अबाउट आपको 7 से 8 बार छोटे बर्ड्स को खिलाना पड़ता है, स्पेशली जब 1 मंथ के होते हैं। उसके बाद जैसे बड़े बर्ड हो जाते हैं 1 महीने के ऊपर, आप यहाँ से 3 से 4 बार फीडिंग कीजिए। आपको फीडिंग करते टाइम आपको पता चलता है जो क्रॉप जो होता है पूरी तरह से खाली होने के बाद ही आपको बर्ड को यहाँ पर नेक्स्ट स्लॉट का फीडिंग कराना है। उसके बाद बर्ड के लिए वेंटिलेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। लाइटिंग तो आपने बताई है, लेकिन वहां पर वेंटिलेशन यानी एरेशन बर्ड के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो आप वेंटिलेशन के लिए आप क्या करते हो, अगर कर्टन अगर बॉक्स है आपके पास, उसमें आप छोटे छोटे छेद कर सकते हो, या फिर इस तरह से बास्केट में भी आप बर्ड को वहां पर रख सकते हो। उसके बाद लास्टली सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है बर्ड के लिए सन बाथ जो होती है, यानी मॉर्निंग का सन जो लाइट होता है 7 से 8 बजे का जो लाइट होता है, आप बर्ड को वहां पर रखिए। उसमें D3 होता है, फॉस्फोरस होता है, तो बर्ड की स्किन की जो फिदरिंग होती है काफी अच्छी आती है। और देखिए रात के टाइम पे क्या करना है आपको, बर्ड का जो भी केज है या फिर आप जो भी जिसमें भी बर्ड रख रहे हो उसके ऊपर उसको ढक के रखिए। एक मॉस्किटो नेट यूज कीजिए या फिर कोई भी हल्का सा कपड़ा जो अंदर रखिए, ताकि बर्ड को मॉस्किटोज हो गए उसके बाद इंसेक्ट्स बाइट ना हो। जनरली पॉक्स करके जो बीमारी होती है बर्ड्स में बहुत बुरी तरह से लग जाती है, उसमें बर्ड्स की यहाँ पर डेथ होती है। उसके बाद बर्ड को जब भी फीडिंग कराते हो उसमें कौन सी मेडिसिन यूज करवाना है उसके ऊपर सेपरेट डेडिकेट वीडियो बनाई, आप जाकर देख सकते हो। और बर्ड के लिए 1 मंथ से लेकर 3 महीने तक कौन सा फीडिंग फार्मूला बनाना है घर में, हम यहाँ पर घर में बहुत ही अच्छा फार्मूला, इसके बारे में सेपरेट डेडिकेट वीडियो आप वो जाके देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसे लगी इनबॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। आपके बर्ड के रिलेटेड अगर कुछ प्रॉब्लम है जो सॉल्व नहीं हो पा रही, उसके लिए आप हमें नीचे दिए नंबर पे आप व्हाट्सएप कीजिए, टेक्स्ट मैसेज कीजिए, और इस तरह से आपको QR कोड भेजेंगे, वो स्कैन करके आपको वहाँ पर हमारी छोटी सी कंसल्टेशन फीस पेड करनी है। उसके बाद यहाँ से वीडियो कॉल करके हम देखेंगे आपके पेट की क्या इशू है, क्या प्रॉब्लम है, हमारे से फेस टू फेस इंटरेक्शन भी हो जाएगी, और आपके पेट की जो भी प्रॉब्लम है हम घर बैठे यहाँ से सॉल्व कर देंगे। उसके बाद हम इस तरह से आपको डिजिटल प्रिस्क्रिप्शन भेजेंगे जो यूज करने के बाद आपके पेट की रिकवरी बहुत फास्ट होगी। सो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड।